Good morning, students. Welcome to class English. Students, today we will read poem Rain on the Roof, and poet's name is Cord Skinny. Before starting the poem, I want to introduce about the poem. In this poem, the poet is lying in his bed. It has begun to rain outside. Means जो पोइट है वो बेड पर लेटा हुआ है, बाहर बारिश शुरू होने हो गई है। और जब बारिश शुरू होती है तब क्या होता है, ही रिमेंबर्स, उसे याद आता है कि हाउ फॉन्डली शी यूज टू लुक एट हर चिल्ड्रन। शी क्या है कि हर मदर यूज टू लुक एट हर चिल्ड्रन, कि उसकी मदर बच्चों की कितनी देखभाल करती थी। तो उसके मन में हजारों कि थाउजेंड ऑफ रिकलेक्शन केम टू द पोइट माइंड, हज़ारों की संख्या में उसके माइंड में बहुत सारी यादें आ जाती हैं। जो कलेक्शंस हैं उसकी मेमोरी की, जो भी यादों की उसकी कलेक्शंस हैं, इन दिस कलेक्शन ही सीज द लविंग इमेज ऑफ हिज मदर। तो उसमें वो अपनी मदर की यादों को देखता है, तस्वीरों को, इमेजेस को देखता है कि जब भी बारिश होती है वो बेड पर लेटा हुआ है। तो इस पोएम में पोइट की में जो भी रिकलेक्शंस हैं उसकी मदर की, तो उसके बारे में बताया गया है। So let's start the poem. When the humid shadow hover over all the starry spheres and the milky darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. When the humid shadow होवर, अब ह्यूमिड शेडो किसे बोला गया है यहाँ पर? ह्यूमिड शेडो बोला गया है, ह्यूमिड का मतलब है मॉइस्चर, कि गीले ह्यूमिड, शेडो परछाइयाँ, कि जो गीली परछाइयाँ हैं, मतलब जो बादल है काले वो पानी से भरे हुए, यहाँ बादलों को बोला गया है जो भरे हुए हैं, ह्यूमिड शेडो। होवर मतलब ऊपर की ओर घूमना, ओवर अराउंड समथिंग, की हवा में घूमना। कि व्हेन द ह्यूमिड शेडो होवर, कि जब काले बादल पूरे आकाश में आ गए, उड़ने लगते हैं, ओवर ऑल द स्टारी स्फीयर्स, स्टारी मतलब स्फीयर्स, स्टारी मतलब स्टार, तारों, और स्फेयर मंडल, तारा मंडल, की जो पूरा आकाश है तारों से भरा हुआ। एंड द मेल्कनी डार्कनेस, मेल्कनी मतलब सैड, कि चारों तरफ कि क्या हो जाता है कि ओवर ऑल द स्टारी स्फीयर, की पूरे आकाश मंडल में, पूरे तारा मंडल में। एंड द मेल्कनी डार्कनेस, कि एक अंधेरा सा छा जाता है कि जब बादल आते हैं। अंधेरा मतलब कि जब बादल आते हैं तब अंधेरा छा जाता है, कि उदासी सी छा जाती है। यहाँ अंधेरे को मतलब, अंधेरे को जो वर्ड है उसका रूपक माना गया है उदासी को, मेल्कनी की सैड। जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स, कि मानो अंधेरा था वो धीरे धीरे रोने लगा है, कि मतलब जब बादल आते हैं तो अंधेरा छा जाता है, तो धीरे धीरे बारिश होनी शुरू होने लगती है। तो जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स, कि धीरे धीरे रोने लगा है, कि वर्षा रूपी आंसू टपकाने लगे हैं। रेनी टीयर्स, रेनी मतलब वर्षा, टीयर आंसू, की वर्षा रूपी जो आंसू है वो टपकने लगे हैं। व्हाट अ ब्लिस, ब्लिस मीन्स हैप्पीनेस, कितने सुख की बात है। टू प्रेस अ पिल्लो, कि लेटे हुए अपने आराम से पिल्लो को प्रेस करना कितने सुख की बात मानता है कवि। तो इसमें कवि कहता है कि कवि जो पोइट है वो अपने कमरे में लेटा हुआ है, ऑफ अ कॉटेज चैम्बर बेड, कि पिल्लो को प्रेस करना, अपने उसको तकिए को दबा कर रखना कितने सुख की बात है अपने। ऑफ अ कॉटेज चैम्बर मीन्स कि अपने घर के कमरे में पड़े हुए। एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर मीन्स साउंड ऑफ रेन ड्रॉप्स फॉलिंग ऑन द रूफ। पैटर, कि जब बारिश की बूंदें छत पर गिरती हैं तो उसमें जो भी साउंड आती है उसे पैटर बोलते हैं। एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, कि किसी के बिस्तर पड़े हुए वो लेटे हुए जो सुनना उसकी आवाज़, की कोमल वर्षा की सॉफ्ट रेन की आवाज़ सुनना अपने सिर के ऊपर। कि कमरे में लेटा हुआ है पोइट, ऊपर छत पर बारिश हो रही है, उसकी साउंड आ रही है, तो अपने कमरे में लेटे हुए उसको सुनना, अपने पिल्लों को दबाकर लेटे हुए पड़े रहना कितने सुख की बात है। तो पोइट उस चीज़ को डिस्क्राइब कर रहा है।
नेक्स्ट स्टैंजा है एवरी ट्विंकल ऑन द सिंगल्स हैज़ एन इको इन द हार्ट एंड 1,000 ड्रीमी फेंसेस इनटू busy being start and 1,000 recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. टिंकल टिंकल मतलब होता है छोटी टन टन की आवाज़ आती है, जैसे शॉर्ट लाइट रिंगिंग साउंड ऑन द शिंगल्स. शिंगल्स क्या होता है कि लकड़ी की बनी जो टाइलें होती हैं, जो मोस्टली कहाँ पर लगाई जाती हैं, जो माउंटेन एरियाज़ होते हैं, हिली एरियाज़ में जो छतें होती हैं कि उन पर जो टाइल्स लगाए जाते हैं शिंगल्स बोलते हैं. कि एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स, कि छत के जो टाइल्स थी कि हर एक जब पर जो वर्षा की बारिश है तो हर एक उसे टन टन की गूंज सुनाई दे रही थी. हैज़ एन इको इन द हार्ट, इको रिपीटेड साउंड की उस साउंड का बार बार रिपीट होना. इन द हार्ट कि उस पोइट के दिल में भी वो आवाज़ ऐसे ही गूंज रही थी बार. एंड द 1,000 ड्रीमी फैंसीज, और हजारों स्वप्न, जो हजारों सपने थे, फैंसी से कल्पनाएं थी, वो इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट, वो शुरू हो जाती हैं उसके मन में. एंड 1,000 रिकलेक्शन वीव देयर एयर थ्रेड इनटू वूफ, और हजारों यादें, जो 1,000 रिकलेक्शन थी उसके मन में जो हजारों यादें थी वो था वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ. तो वो हजारों यादें अपना ताना बुनने लगती हैं, अपना थ्रेड ताना बुनने लगती हैं कि अपनी वूफ का, किसी के जैसे वूफ क्या होता है कि जब घर के ऊपर बुने जाने वाले धागों का जाल होता है, जो भी स्ट्रक्चर होता है जिसके ऊपर धागों का जाल होता है उसे बोलते हैं वूफ. तो हवाई धागे मतलब एयर थ्रेड्स की इसके मन में जो भी कल्पनाएं थी वो एक से एक धागा बुनने लगती हैं. एज आई लिसन टू द पैटर, कि जैसे ही मैं उस पटपट की साउंड, रेन ड्रॉप की साउंड को सुनता हूँ रूफ पर, तो क्या छत के ऊपर, कि एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, कि जैसे ही बारिश की जो बूंदें छत पर पड़ती हैं वो साउंड जो सुनता है, वो पैटर साउंड सुनता है, तो वैसे ही उसके मन में हज़ारों रिकलेक्शंस, उसकी हज़ारों यादें शुरू हो जाती हैं. 1,000 में वो कल्पनाएं, सपने देखने लगता है, उसके माइंड में हज़ारों की संख्या में यादें उमड़ कर आनी शुरू हो जाती हैं. नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर, तो जैसे अब वो लेटा हुआ है तब उसे जैसी बारिश की साउंड को सुनता है तब अब आ जाती है माँ की यादों में. कि नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर, कि अब मेरी माँ की यादें आ जाती हैं. एज शी यूज इन ईयर्स अगोन टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीम्स era, she left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on him as I listen to this refrain, which is played upon the shingles by the patter of the rain. अब होते कि जैसे अब मेरी माँ की यादें मेरे मन में आती हैं कि वो जैसे देखा करती थी कि एज शी यूज्ड इन ईयर्स एगो, कि जो बीते हुए जो ईयर्स साल एगोन बीत चुके हैं, जैसे वो देखा करती थी कि बीते हुए सालों में, कि स्वप्न लेते हुए, कि मैं एज टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीम्स, कि मैं जब सपने ले रहा था, कि सपने लेते लेते कि मुझे याद आता है कि कैसे जो ईयर्स बीत चुके थे कैसे हुआ करती थी मेरी मदर, और वो अपने बच्चों को बड़े प्यार से देखा करती थी. कि वो ड्रीम ईरा, ओल्ड पोएटिक वर्ड फॉर बिफोर, कि जो टाइम बीत चुका है उसके लिए जो वर्ड्स यूज़ किया गया. शी लेफ्ट देम टिल द डान, डान मतलब डे ब्रेक, मॉर्निंग, कि मॉर्निंग होने तक उन्हें बिस्तर में स्वप्न लेने के लिए, कि बिस्तर में ही छोड़ देती थी वो, उन्हें नहीं उठाती थी अपने बच्चों को, मुझे नहीं उठाती थी वो, सपना लेने के लिए मुझे बिस्तर में ही छोड़ देती थी. तो पोइट कहता है ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, कि वो बोलता है पोइट कि बिस्तर में लेटे हुए वो अक्सर अपनी माँ की जो प्यार भरी नज़र थी उनके ऊपर पड़ती हुई वो महसूस करता है, कि वो उसको याद करता है, वो फील करता है अपनी मदर की. एज आई लिस्ट मीन्स ओल्ड पोइटिक वर्ड फॉर लिसन, कि लिस्ट का मतलब यहाँ लिसन से है, सुनने से, कि एज आई लिसन्स टू दिस रिफ्रेन. अब रिफ्रेन का मतलब क्या होता है
ये रिफ्रेन गीत की जो स्टेबिलिटी थी, कि जो बारिश पड़ रही थी उससे जो साउंड निकल रही थी रेन की, जो रिपीटेड पार्ट था सॉन्ग कमल की इस पोएम में, कि वो साउंड थी रेन की, वो बार बार आ रही थी कि रिफ्रेन हो, उसको उससे मतलब है रिफ्रेन का, कि विच इज़ प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन, कि जब भी वो टाइल्स शिंगल्स, मैंने अभी बताया आपको कि जो शिंगल टाइल्स लगी होती हैं छत के ऊपर, कि उनसे वर्षा की जो पैटर की आवाज़ साउंड सुनाई दे रही थी, उससे उसके मन में किसकी थॉट आता है, उसकी माँ का थॉट आता है, और वो क्या सोचता है कि उससे किस तरह से वो प्यार से देख रही है, कि वो अपनी माँ को याद करता है, कि जैसे बारिश की बूंदें उस छत के ऊपर पड़ रही हैं, उसे जो साउंड आ रही है, उसे निकल रही है, तो उसको लेकर वो अपनी माँ को याद करता है कि उसकी माँ कि कितनी, उसकी माँ भी शायद उसे कितना प्यार से देख रही है, कि जैसे बारिश की बूंदें पड़ रही हैं ऊपर और वो उसे देख रहे हैं, तो उसकी मदर भी उसे प्यार से देख रही है। तो वो जैसे ही अपनी जो भी उसकी सिचुएशंस हैं, जो भी वो डिस्क्रिप्शन देता है अपने मन में, कि कैसे उस बारिश को देखकर उसे मदर की याद आती है, कैसे उसके मन में इमेजिनेशंस जागती हैं, पुरानी यादें ताज़ा होती हैं, तो ये सब इस पोएम में बताया गया है। तो हर एक स्टैंजास को, इनके जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वो नोटबुक्स में भी राइट डाउन करने हैं बच्चों, और अच्छे से इसको समझना भी है। स्टूडेंट्स, थैंक यू।